आई सो वॉन्ट टू मेक दिस आर सिग्नेचर लुक लाइक दिस साइड पार्टिंग, पर ये ना रेयरली कर पाती हूँ मैं. टुडे इज़ वन ऑफ दोज गुड डेज. हाई, वेलकम टू जुलाई फेवरेट्स 2021. फॉर अ चेंज आई फील लाइक दिस टाइम वी आर गोइंग टू बी ऑन टाइम. पर जुलाई फॉर मी पर्सनली वॉज अ डिफिकल्ट मंथ, इन द सेंस कि आई डिड ग्रो अलॉट एज अ पर्सन. पर ऐसे डेज थे जब आई वॉज स्ट्रगलिंग टू अंडरस्टैंड कि वॉट्स हैपनिंग और मैं इसे ओवरकम कैसे करूँ. आई डोंट वॉन्ट टू कॉल दम डिफिकल्ट डेज बिकॉज यार उन्हीं दिनों की वजह से मैं ग्रो हो रही हूँ और मैं कुछ नया सीख रही हूँ. पर काफ़ी मैं थक जाती थी, पता है, पूरा दिन बीतने के बाद. लाइक आई हैड लॉट ऑफ फाइट्स इन जनरल इन जुलाई, a lot of work. July was the most difficult month work-wise. ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा shoots थे, ऐसा कुछ नहीं था, पर just so many things happened that have never happened before in all of the 5 years. So it's crazy. But in this video, I'll share some favorite moments with you, some favorite products that helped me get through July gracefully. So let's start. So I've made a list and every month when I make a list, उसका monthly favorites ना बहुत अच्छा बनता है. So as usual, we'll start with skincare. And for skincare, there were two products that stood out for me. The first one is a luxury face wash. It's by a brand called Pure Sense. Luxury because of the price point. Like it's एक तो उसकी packaging भी काफी fancy है and main the product, the actual product, because that matters more than the packaging. वो ऐसा face wash है जो मैंने पहले कभी try नहीं करा. Like I had shown it on Instagram before in a post. लेकिन उसमें मैं ये नहीं बता पाई थी कि आपको कि exactly वो texture उसका कैसा है, which is why I like it so much. So it's a very jelly-like texture which does not take away any moisture from my face. वो मेरे face को dry नहीं कर रहा, but it's cleaning it very well. And it's leaving it very hydrated, similar to what Dermaweave does for me. But this is more on the fruity side, which is why I call it luxury. Like Dermaweave में कोई fragrance नहीं है, इसमें fragrance है कि नहीं मैं 100% sure नहीं हूँ, पर ये feel होता है, पता है, ऐसा लगता है कि मैं 5-star hotel में कोई अच्छा सा product use कर रही हूँ. So if you are looking for a face wash in that budget, in that price range, this one worked well for me, so I'd recommend this one. And coming to put something on the face, a serum by L'Oreal. I don't remember its exact name, but I think it's the hyaluronic acid serum. बहुत अच्छे से वर्क करा फॉर मी बिकॉज मेरे पोर्स बढ़ते ही जा रहे हैं, बढ़ते ही जा रहे हैं. आई डोंट नो इफ इट्स मेंट टू हेल्प विद पोर्स, आई डोंट नो इफ दैट्स अ क्लेम, बट दैट्स व्हाट इट हैज बीन हेल्पिंग मी. स्पेशली बिफोर अप्लाइंग मेकअप आई हैव एडेड दैट स्टेप ताकि मैं प्राइमर पे कंप्लीटली रिलाय ना करूँ और मेरी स्किन इन जनरल भी पोर्स थोड़े बंद हो जाए. सो दैट सीरम डिड वर्क वेल फॉर मी. मैंने श्रेया जैन को भी बताते हुए देखा था कि इवन दैट वर्क फॉर हर ऑल्सो. इट वॉज जस्ट अ टेस्टिमोनियल फॉर मी कि चल मतलब प्रोडक्ट अच्छा होगा क्योंकि मेरे लिए भी वर्क करा, एक अलग स्किन टाइप पर्सन के लिए भी वर्क करा. Skin is very dry is what I remember from her videos and my skin is sort of oily, like normal to combination oily. So do other skin types ke liye work kara. Then coming to hair care, Dyson is month mere favorite mein definitely aayega. I don't remember pehle kabhi dikhaya ki nahi, par every month mere Dyson ko lekar ek naya point aata hai, which is why even though review maine 2-3 mahine pehle shoot kar liya, maine abhi tak post nahi kara because there's much more I want to add to that video now. So just summing it up, uska use na bahut hi specific logo ke liye hai. I would say like when normally when I'm not shooting I don't prefer doing my hair, only on special days or when I'm shooting I like to you know do my hair. So mere liye worth it hai kyunki even if I spend 200 at a salon for a blow dry, which is a reasonable price, just in 200 times wo 40,000 use ho jata hai. But I have already used it I would say more than 200 times I feel. So mera to pura value already worth it ho gaya, but for someone jo itna regularly use nahi karega it may not be worth it. So the review will come, but for me it's been working well. The curls right now in my hair are staying only for I would say 6 to 8 hours kyunki yahan pe na humidity is at its peak given monsoon. To kuch bhi main agar heating se bhi main curls karu na wo giri jate 6 se 8 ghante mein, but the result it's been giving is superb. Bahut hi acha mujhe help kara Dyson ne. From wet hair to this I could take in 20 minutes, but did it help me get through July for sure, and that's why it has to be in this month's favorite. Makeup mein bahut sara fun samaan hai, so I placed an order on cups and lashes for the eyeliners because I love colorful stuff and I love experimenting. So I was going to buy the eyeshadow palette but Nidhi ne wo bhej diya tha pehle, to wo to maine use kara na, I really did like it, but the eyeliners was something I had my eye on. So I bought 4 colors, yellow, blue, purple or pink, and the consistency, the pigmentation, the way they apply everything is bang on. So that was something I was most excited for because ek to ek fellow youtuber ka brand, upar se made in India, upar se bomb product, so nothing makes me happier than sharing that
that with you. So Cuffs and Lashes, like बहुत सारे launches उन्होंने करे हैं. So I do plan to place another order also. Also from their Shy Styles collection, I think there was a brush set. उसके eyeshadow brushes are out of the world. क्योंकि I have a friend who's a makeup artist, Special Makeup Adia, very talented. We did a shoot together for some bridal looks, and वो भी बहुत अच्छा था. So she had come across the brush and she was like, it's amazing. So a makeup artist testimonial, plus even I have been really enjoying using those brushes. So you can check those out for eye brushes, like affordable eye brushes, Cuffs and Lashes, especially the Shy Styles collection is what I use. बहुत अच्छे लगे मेरे को वो भी. Another brand I have been enjoying thoroughly is Elf. I know when it came, उसके काफी mixed reviews थे, पर all the products that I personally tried, that could also be because मैंने वही products mostly लिए थे जिसके मैंने reviews अच्छे देखे थे. Three categories of Elf work superb for me. First is eye shadow, like उनकी quality and pigmentation मुझे Huda Beauty के टक्कर की लगती है. तो मैंने छोटू आई शेडो पहले ट्राई की, इसलिए फिर मैंने बड़ी ली है. एंड सो फार इट्स बीन गोइंग वेल, बट आई एम येट टू नो प्रॉपरली ट्राई द लाइटर कलर्स इज वेल. वो बड़ी पैलेट भी इतनी एक्सपेंसिव नहीं लगी मुझे, सेल था उस पर नहीं था मुझे याद नहीं है, आई थिंक अराउंड 950 की मिली थी, एंड वो काफी बड़ी पैलेट है. लाइक अ हुडा पैलेट ऑफ दैट साइज कॉस्ट अराउंड 5000 रुपीज, सो 1000 कम्पेयर टू 5000, एंड इफ द क्वालिटी इज दैट गुड, आई वुड 100% रिकमेंड दैट टू यू. सेकंड कैटेगरी दैट वर्क्स लाइक अ ड्रीम फॉर मी आर द आईलाइनर्स. अगेन द पिगमेंटेशन, एप्लीकेशन, जस्ट एवरीथिंग अबाउट एल्फ आईलाइनर्स हैज बीन गॉर्जियस. सो आई बॉट वन मोर डिफरेंट शेड इन द नायका सेल. आई एम गोइंग टू मेक अ नायका पिंक सेल हॉल, बट नॉट इमीडिएटली, लाइक व्हेन द नेक्स्ट सेल विल बी अराउंड द कॉर्नर. लाइक अ रिकमेंडेशंस कि आप सेल में क्या ले सकते हो, तो तब बनाऊंगी वो. पर मैंने एक आईलाइनर और लिया, ऑलरेडी मेरे पास दो पहले से थे, तो वो आईलाइनर्स आर टॉप नॉच. और द थर्ड कैटेगरी दैट आई रियली लाइक ऑफ दिस इज लिपस्टिक्स, क्योंकि उनके न्यूड शेड्स की वैरायटी ना बहुत अच्छी है. सो दोस काइंड ऑफ शेड्स आर यूजुअली अवेलेबल ओनली इन मैक एंड हुडा ब्यूटी, बट एल्फ का न्यूड शेड का रेंज बहुत अच्छा है एंड कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी है. तो एक मेरे पास छोटू थी पहले, और इस बार मैंने डुअल एंडेड लिपस्टिक ली है, बोथ न्यूड्स, वन स्लाइटली डार्कर वन स्लाइटली लाइटर. आप दोनों को मिक्स भी कर सकते हो, वो भी रीजनेबल प्राइस की लगी थी मुझे. सो दैट ऑल्सो यू कैन चेक आउट. सो फॉर मेकअप, कफ्स एंड लैशेज एंड एल्फ खा गए मेरे जुलाई को. ओ एंड फाइनल मेकअप फेवरेट, विच इज टेक्निकली अ स्टेशनरी फेवरेट, इज द टेप आई यूज अंडर माई आईज. आई डोंट नो कि स्टेशनरी हॉल आपने देख लिया कि नहीं, बट आई वेंट टू अनुपम रिसेंटली, तो आपको दो स्टेशनरी वीडियोज देखने मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारा सामान लिया था, क्यूट स्टफ, बिकॉज आई वॉज एबल टू फाइंड इट. तो आई बॉट अ लॉट ऑफ पेपर टेप टू यूज अंडर माई आईज, एंड आई स्वेयर बाय दिस हैक. लाइक हाउ मेरा आई लाइनर लगाने का टाइम 1/5 हो चुका है, पहले अगर मुझे 10 मिनट लगते थे तो अब 2 ही मिनट लगते हैं. एंड वेरी रेयरली डू आई एंड अप मेकिंग अ मिस्टेक, एंड इज जस्ट अ टेंशन फ्री प्रोसेस. तो इफ यू हैवन ट्राइड दिस हैक येट, यू मस्ट ट्राई इट आउट, बिकॉज इट हैज बीन अ गेम चेंजर फॉर मी. नाउ कमिंग टू फैशन, दिस इज ब्रांड कॉल्ड एंड, एंड उनका इंस्टाग्राम हैंडल है स्टाइल बाय एंड. इट्स वेरी फेमस आई गेस, मे बी, मैं पता नहीं यार मेरे को, कि मैं पहले तो उनसे शॉप नहीं करती थी, आई डोंट नो हाउ पॉपुलर दे आर, बट दे हैव ऑल्सो बीन द मेजर चंक ऑफ वेयर आई बीन गेटिंग माई फैशन फॉर जून एंड जुलाई, बोथ जून बिकॉज बर्थडे मंथ, एंड जुलाई में भी आई शॉप्ड अ लॉट फ्रॉम देम, क्योंकि सेल आ गया था. फर्स्ट थिंग दैट इज बीन द बेस्ट थिंग आई हैव इन्वेस्टेड इन द लास्ट आउट से फ्यू मंथ्स इज दिस पेयर ऑफ फुटवेयर, विच हैज अ वेरी सॉफ्ट एंड कम्फर्टेड कुशन, बट इट्स अ स्लिप ऑन. सो इट हैज अ बकल ऑन द सेकंड स्ट्रैप, द फर्स्ट स्ट्रैप इज प्लेन, बट दे न्यूड इन कलर, एंड दे गो विद एवरी आउटफिट, एवरी फ्लोरल ड्रेस, एवरी फैंसी आउटफिट, बट दे गिव मी द कम्फर्ट ऑफ अ वेरी वेरी गुड शू. तो दिस काइंड ऑफ फुटवेयर इफ यू एबल टू फाइंड, जरूर इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि मानसून में भी ये छप छप नहीं करते, और ये ना ईजी टू वेयर है, कहीं भी आप पहन के जा सकते हो. एक सेकेंड लगता है पहनने को, बस मंदिर में मत पहन के जाना. सो दैट फुटवेयर आई हैव बीन वेयरिंग एवरी सिंगल डे, मम्मा के कहने पे खरीदा था, बिकॉज आई वाज वेरी स्केप्टिकल कि मैंने ऐसा कभी नहीं पहना पहले. दिस काइंड ऑफ स्टाइल लाइक स्लाइड स्लिप ऑन्स इज नॉट बीन माय थिंग, बट शी इंसिस्टेड कि नहीं हेली कुछ अलग है और ये कंफर्टेबल भी है, तो ले. बहुत ही पसंद आया वो मेरे को. एंड देन आई बॉट अ फ्यू मोर ड्रेसेस व्हिच आई वांटेड टू शो यू इन दिस वीडियो, बिकॉज आई डोंट थिंक आई विल मेक अ सेपरेट हॉल फॉर दिस, बिकॉज आई डोंट नो कि कितना ऑनलाइन अवेलेबल है कितना नहीं है. सो दीज आर अ फ्यू ड्रेसेस दैट आई बॉट व्हिच आई एम एंजॉयिंग वेयरिंग अ लॉट माय डे टू डे लाइफ में. यहाँ से हिमानी के घर, यहाँ से कुमार के घर जाते वक्त भी पहनती हूँ, देन आई फील आई सॉर्ट ऑफ फॉरगेट व्हाट्स गोइंग ऑन इन द वर्ल्ड राइट नाउ, दैट्स माय डिस्ट्रैक्शन. तो दोस ड्रेसेस हेल्प मी फील हैप्पी एंड कलरफुल इन जनरल. ओ देयर इज वन मोर थिंग व्हिच कम्स इन फैशन मेकअप सॉर्ट ऑफ बोथ, न्यूड नेल पॉलिशेस. मैंने मेरे बर्थडे के टाइम पे बहुत सारे लिए थे, तो आई वॉन्टेड टू शो दोस टू यू. मोस्ट ऑफ देम आर फ्रॉम के बाय कैटरीना, तीन शेड्स आई थिंक मैंने उनसे लिए, और एक नायका से था और एक और स्विस ब्यूटी से था, कहां से था मुझे याद नहीं है, बट चार पांच अलग शेड्स लिए और सारे अच्छे थे. आई वॉन्टेड टू स्वॉच देम एंड शो देम टू यू कि
यू कैन ऑल्सो इन्वेस्ट इन देम इफ यू ऑल्सो लाइक न्यू शेड्स राइट नाउ. बट आई एम फीलिंग स्लाइटली अनकंफर्टेबल आजकल नेल पॉलिश लगाते से. लाइक आई डू एंजॉय अप्लाइंग इट, तो मैं सुबह लगा तो रात को निकाल देती हूँ. आई एम नॉट एबल टू कीप इट फॉर लाइक अ वीक और सो. लास्ट मैंने मेरे बर्थडे पे ही रखा था इतना नेल पॉलिश, तो मोस्टली मेरे हैंड्स बेयर ही होते हैं. बहुत रेयरली मैं लगा के ये निकालने वाला प्रोसेस करती हूँ. बट जब भी मन करता है मुझे आजकल न्यूड लगाने का ज़्यादा मन करता है कंपेयर टू कलर्स. फॉर फूड रॉ प्रेसरी के जूसेस इज वॉट आई हैव बीन स्वेयरिंग बाय. सो आई हैव बीन गेटिंग वेरी लाइक मुझे भूख ज़्यादा लगने लगी है. बट एट द सेम टाइम मैं ज़्यादा टाइम तो नहीं निकाल पा रही टू इन्वेस्ट इधर मेकिंग फूड और हेल्पिंग मॉम. और मॉम का भी ना अभी योगा का बहुत बढ़ गया. लाइक शी इज़ बीन टेकिंग लॉट ऑफ क्लासेस. वंस शी ओपन्स अप फॉर एवरीबडी आई विल ऑफ कोर्स टेल यू. एंड आप भी ज्वाइन करना अगर आपको करना हो तो. बट शी इज़ ऑल्सो वेरी बिजी, आई एम ऑल्सो वेरी बिजी. सो इट्स नॉट राइट फॉर मी टू प्रेशर हर टू मेक फूड बिकॉज शी इज ऑल्सो वर्किंग वुमन लाइक माई सेल्फ एंड डैड इज ऑल्सो एट द ऑफिस. सो देयर इज नोबडी स्पेसिफिक एट होम हू कैन कुक. द कुक सिचुएशन डिडंट रियली वर्क आउट फॉर अस. तो जूसेस, कमिंग टू द पॉइंट, जूसेस. तो रॉ के जूसेस मैं बहुत सारे लेके फ्रिज में रख देती हूँ और जब भी भूख लगती है मैं पी लेती हूँ. माई फेवरेट फ्लेवर्स आर लाइफ, वेरी टेस्टी बिकॉज आई लव बेरीज, टेंडर कोकोनट, मिक्स फ्रूट, टेंडर कोकोनट एंड नॉर्मल कोकोनट मिक्स फ्रूट, और फ्लश एंड लीन आर ऑल्सो माई फेवरेट. बट दीज थ्री आर माई टॉप फेवरेट. फ्लश एंड लीन कम ऑन 4 and 5. दैट इज वॉट इज माई फूड फेवरेट. फेवरेट मेमरी विद कुमार. सो कमिंग टू फेवरेट मेमरी विद कुमार, इट इज वर्क वाइज. सो वर्क वाइज वीव बिन वर्किंग मोर टूगेदर दैन एवर, लाइक नॉट जस्ट फॉर एच एन के, फॉर सम अदर प्रोजेक्ट्स इज वेल. एंड दैट हैज बिन मेकिंग मी फील रियली हैप्पी कि वी ट्रस्टिंग ईच अदर इन सो मेनी डिफरेंट वेज एंड जस्ट रिलाइंग ऑन ईच अदर एंड मेकिंग श्योर वी स्टैंड अप टू आर वर्ड एंड प्रोमिस. एंड दिस इज जस्ट अनदर काइंड ऑफ एक्सपीरियंस आई एम हैविंग विथ हिम. एंड आई फील लाइक पर्सनली ऑल्सो एम ग्रोइंग अ लॉट बाई यूजिंग माई ब्रेन इन अ डिफरेंट वे, इन अ डिफरेंट डायरेक्शन, बिकॉज आई हैव जस्ट बिन डूइंग दिस फॉर अ लॉन्ग टाइम. एंड एच एन के में भी एक अलग जॉब रोल है मेरा, एंड जो हम कुछ अलग करें वो भी कुछ दैट समथिंग डिफरेंट इज वेल. सो वर्क वाइज वी हैव टेकन इट टू अनदर लेवल एंड दैट इज वाई आर रिलेशनशिप इज ऑल्सो गोइंग इन द फॉरवर्ड इन अ गुड डायरेक्शन बिकॉज वी आर एक्सप्लोरिंग अ न्यू साइड ऑफ लाइफ टुगेदर. एंड आई हैव अ स्पेशल मेमोरी विद मॉम ऑल्सो दिस टाइम. वी वेंट टू अ स्मॉल डेट टू चर्च गेट. आई लिव इन द सबर्ब्स एंड चर्च गेट कम्स इन साउथ मुंबई, तो इट्स लाइक 2 hours अवे फ्रॉम वेर आई लिव. तो हम साथ में गए थे एंड हमने बहुत मजे किए. हम बारिश में भीगे उस दिन. हमने क्या खाया मुझे, हाँ हम तो खाने भी डेट पे गए थे, कैफे में गए थे. तो वी हैड नाचोस देयर, वी हैड अमेजिंग हॉट चॉकलेट जो फिर मैंने गाड़ी में पीछे गिरा दी थी सारी. एंड फिर हम थोड़ी सी शॉपिंग करने गए थे, ज़ारा उधर सेल लगी थी तब. और फिर हम कोलाबा भी गए शॉपिंग करने. और फिर हम बारिश में भीगे, टैक्सी में घूमे थे थोड़ा. तो बहुत मजे किए थे हमने उस दिन. एंड वापस आते वक्त हमको 4 hours लगे थे बिकॉज देयर वाज सो मच ट्रैफिक. एंड देन वी गॉट स्टक इन अ लेन बिकॉज ऑफ गूगल मैप्स. दैट डे आई स्वोर कि यार जब हम अकेले जाएंगे तब मैं गली कुची में नहीं घुसूंगी, तब सिर्फ मेन हाईवे टू हाईवे. क्योंकि आधा घंटा हम एक ऐसे एरिया में फंसे थे बेर एंड वी वर वेयरिंग शॉर्ट ड्रेसेस, तो हम ऐसे भी नहीं कि नीचे उतर के किसी की हेल्प ले सके. इट वॉज अ वेरी वेरी डेंजी एरिया. तो दैट ऑल्सो हैपन. बट दैट डे इतना क्लियरली मुझे याद है क्योंकि वी वर इन द प्रेजेंट, वी हैड आर फोन्स अवे एंड वी जस्ट हैड अ लॉट ऑफ फन. तो आई डोंट हैव मच टू शो यू, बट आई जस्ट हैव अ फ्यू पिक्चर्स जो मम्मा ने फिर लिए थे पार्किंग के बाहर, जो बड़े अच्छे आए थे. बट दिस वॉज माई जुलाई इन लाइक अ समरी. लेट मी नो वॉट वॉज योर हाईलाइट ऑफ जुलाई एंड लेट्स जस्ट विश ऑगस्ट टू बी ब्यूटिफुल एंड टू टेक अस इन अ बेटर प्लेस एंड जस्ट टू हेल्प अस ग्रो. बट इफ यू एंजॉयड वॉचिंग दिस वीडियो गिव इट अ थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. इफ यू डिड नॉट एंजॉय वॉचिंग दिस वीडियो बिंदास गिव इट अ थम्स डाउन. आई विल सी यू इन अ ब्रांड न्यू वीडियो वेरी वेरी सून. अंटिल देन गुड बाय.